सर्दियों की एक गुलाबी शाम थी। दिल्ली की सड़कों पर हल्की ठंडक थी और हर तरफ गुलाबी आसमान के नीचे एक अद्भुत सा नजारा बिखरा हुआ था। कनॉट प्लेस की रौनक हमेशा की तरह देखते ही बनती थी। वहीं एक कॉफी शॉप के कोने में अदिति बैठी थी, अपने फोन पर कोई आर्टिकल पढ़ते हुए। उसकी आंखों में एक चमक थी जो उसके भीतर की खुशियों की गवाही दे रही थी। कुछ ही देर में दरवाजे से एक हंसता हुआ चेहरा दाखिल हुआ। आर्यन। लंबे हल्के झुके बाल और उसकी चिरपरिचित मुस्कान। अदिति ने उसकी तरफ देखा और हल्का सा मुस्कुरा दी। वह दोनों एक दूसरे के साथ बीते 4 सालों के अनगिनत किस्सों को मन ही मन दोहराने लगे। आर्यन, अरे अदिति, कितनी बार कहा है टाइम से आया करो, मैं कब से इंतजार कर रहा हूँ। अदिति मुस्कुराते हुए, तुम्हें पता है ना, लड़कियां कभी टाइम पर नहीं आती। आर्यन, मजाक में, तो फिर आज का दिन खास क्यों है? तुम्हारी स्माइल कुछ ज्यादा ही चमक रही है। अदिति आंखों में हल्की शरारत, शायद आज का दिन बाकी दिनों से थोड़ा अलग है। आर्यन ने उसकी बातों में छुपे राज को समझने की कोशिश की। तभी वेटर ने उनकी कॉफी टेबल पर रखी और अदिति ने धीरे से एक गुलाबी लिफाफा आर्यन की तरफ बढ़ा दिया। आर्यन, यह क्या है? अदिति, खुद ही खोलकर देख लो। आर्यन ने लिफाफा खोला और अंदर से एक छोटे से नोट के साथ एक पिंक कलर का स्कार्फ निकला। नोट पर लिखा था, जब भी तुम इसे पहनोगे मेरी यादें तुम्हारे साथ होंगी। इस गुलाबी रंग में तुम्हारा मेरा इश्क भी उतना ही प्यारा और गहरा है। आर्यन की आंखों में एक चमक आ गई। उसने अदिति का हाथ थामते हुए कहा, आर्यन, तुम्हें पता है ना, मेरे पास शब्द नहीं होते तुम्हारे लिए। बस यह स्कार्फ मुझे हमेशा तुम्हारी याद दिलाएगा। अदिति, तुम्हारे साथ हर लम्हा खास होता है आर्यन, लेकिन इस स्कार्फ के साथ हमारा प्यार और भी खास हो जाएगा। आर्यन मुस्कुराते हुए, तो चलो इस खास शाम को और भी खास बनाते हैं। तुम्हें याद है उसी पार्क में चलते हैं जहां पहली बार मिले थे? अदिति हंसते हुए, हाँ बिल्कुल। वही गुलाबी रंग की शाम थी और आज भी वैसी ही लग रही है। दोनों हाथ में हाथ डाले पार्क की तरफ बढ़ गए। ठंडी हवा के बीच गुलाबी रंग की शाम में उनका प्यार और गहरा हो गया था। उनकी कहानी, उनकी यादें और उनका इश्क इस गुलाबी रंग में ढल चुका था। आर्यन ने अदिति की ओर देखा और कहा, आर्यन, शायद यह गुलाबी रंग हमेशा हमें एक दूसरे से जोड़े रखेगा। अदिति मुस्कुराते हुए, हाँ, इश्क का रंग गुलाबी ही होता है। गुलाबी रंग की उस शाम में दोनों पार्क की तरफ चलने लगे। हवा में हल्की ठंडक थी और आसमान पर एक रंगीन छटा फैली हुई थी। वे दोनों चुपचाप एक दूसरे के साथ चलते रहे, मानो इस पल को अपनी यादों में हमेशा के लिए कैद करना चाहते थे। अदिति ने अपनी शॉल को और कसकर लपेट लिया और आर्यन की ओर देखा। उसकी आंखों में एक सवाल था जिसे उसने सीधे तौर पर नहीं पूछा, लेकिन उसका भावनात्मक रूप से दिल में गहरी सच्चाई छिपी थी। अदिति, तुम्हें कभी नहीं लगता कि हर बार जब हम साथ होते हैं तो जैसे वक्त थम सा जाता है? आर्यन मुस्कुराते हुए, उसकी आंखों में गहरी नजाकत थी, तुमसे मिलकर तो वक्त सचमुच थम जाता है। तुम्हारे साथ बीता हर पल बहुत खास होता है अदिति। मैं महसूस करता हूँ कि मेरी दुनिया तुम्हारे बिना अधूरी है। अदिति ने सिर झुका लिया। उसकी आंखों में हल्की सी नमी थी, मगर उसने खुद को संभालते हुए मुस्कुरा दिया। अदिति, तुम्हारी ये बातें आर्यन मुझे बहुत सुकून देती हैं। कभी कभी लगता है कि हम इस दुनिया के सबसे अच्छे समय में जी रहे हैं। आर्यन, तुम्हारी बातें भी मेरी दुनिया हैं अदिति। जब तुम पास होती हो तो सब कुछ सही लगता है, सब कुछ संपूर्ण। वे दोनों पार्क में दाखिल हुए, जहां पहले बर्फबारी नहीं हुई थी, लेकिन उस दिन की ठंडी हवा और हल्की चांदनी ने सब कुछ और भी खूबसूरत बना दिया था। पार्क में हरियाली थी और कुछ बच्चे खेल रहे थे।
अचानक अदिति ने रुककर आर्यन से कहा, अदिति तुम्हें याद है वह पहली बार जब हम यहाँ मिले थे? आर्यन ने सर झुकाया और मुस्कुराते हुए कहा, कैसे भूल सकता हूँ। वह दिन मेरी जिंदगी का सबसे खास दिन था। अदिति थोड़ा शर्माते हुए, मैंने तो सोचा था कि तुम बहुत अलग निकोगे। तुम जो कहते हो उसे पूरा करते हो। वह दिन ऐसा था जैसे सपने में हो। आर्यन हाथ पकड़ते हुए, तुमने मुझे पहली बार महसूस कराया था कि प्यार सच में कोई अद्भुत एहसास है। तुम्हारे साथ बिताया हर पल मेरे लिए अनमोल है। अदिति ने आर्यन की ओर देखा और फिर दोनों पार्क के उस झील के किनारे तक पहुँचे जहाँ पहले उन्होंने एक दूसरे को अपनी भावनाएं जाहिर की थीं। हवा में हल्का ठंडक था और पानी के किनारे पर उनकी परछाई थी, जैसे वे दोनों एक दूसरे में समाहित हो गए हों। आर्यन चुपचाप अदिति को देखता हुआ, तुम जानते हो इस झील के पानी में मैं हर बार खुद को तुम्हारे साथ देखता हूँ। जब भी हम मिलते हैं मुझे लगता है कि हमारा प्यार उस झील के पानी जैसा गहरा और शुद्ध है। अदिति मुस्कुराकर, हमारा प्यार सच में कुछ खास है आर्यन। यह प्यार किसी भी रंग से ज्यादा चमकता है, लेकिन गुलाबी रंग हमेशा मेरे दिल में तुम्हारे साथ रहेगा। आर्यन ने उसकी आंखों में देखा और फिर धीरे से उसके माथे पर एक हल्की सी चुंबन दी। दोनों एक दूसरे की आंखों में खो गए, जैसे उनकी पूरी दुनिया एक दूसरे में समा गई हो। आर्यन तुमसे ज्यादा कुछ नहीं चाह सकता अदिति, तुम मेरे लिए सब कुछ हो। अदिति थोड़ा चिढ़ाते हुए, तो फिर इस गुलाबी रंग की शाम को और भी खास बनाते हैं। अब हमें कहीं और नहीं जाना, बस इस पल को जिएं और याद रखें कि ये हमारा है। आर्यन और अदिति की आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जैसे समय का कोई महत्व नहीं रह गया हो। वे दोनों उस पार्क में एक दूसरे के साथ कदम दर कदम बढ़ रहे थे, मानो हर पल का स्वाद चखते हुए। पार्क के आसपास हल्की चांदनी और ठंडी हवा का एहसास उनके दिलों को और भी करीब ला रहा था। अदिति धीरे से आर्यन से कहती है, तुमने कभी सोचा है कि हमारे बीच यह प्यार इतना गहरा और शुद्ध कैसे हो सकता है? आर्यन मुस्कुराते हुए, मैं सोचता हूँ अगर यह सच नहीं होता तो हम इस पल को ऐसे महसूस नहीं कर पाते। तुम्हारे साथ बिताया हर पल मुझे एक नए संसार में ले जाता है, जहाँ सिर्फ तुम हो और मैं। अदिति ने उसकी बातों पर ध्यान दिया, फिर उसने अपने कदम थामते हुए झील की तरफ इशारा किया। दोनों झील के किनारे पर खड़े थे, जहाँ पानी की लहरें हल्के हल्के झिलमिलाती हुई नजर आ रही थीं। अदिति ने अपनी आंखों से झील की ओर देखा और फिर आर्यन से कहा, देखो जैसे यह झील हमें अपनी शांति देती है, वैसे ही तुम्हारा प्यार मेरे लिए हमेशा एक सुकून की तरह है। आर्यन धीरे से, तुम सही कह रही हो। यह झील जितनी शांत और गहरी है, वैसे ही हमारा प्यार है, न कोई हलचल न कोई लहरें, बस एक निःशब्द गहरी भावनाओं का एहसास। अदिति ने एक लंबी गहरी सांस ली और फिर अपने भीतर छुपी हुई हर भावना को व्यक्त करने का फैसला किया। आर्यन, मुझे कभी नहीं लगता था कि मैं किसी से इतना जुड़ सकूंगी। जब तक तुम मेरे साथ नहीं थे, तब तक जीवन जैसे अधूरा सा था। लेकिन अब मैं महसूस करती हूँ कि इस प्यार में हर चीज पूरी हो गई है। आर्यन ने अदिति की ओर देखा और फिर उसकी आंखों में वो चमक देखी जो कभी पहले नहीं देखी थी। अदिति, तुमने मेरे जीवन को उस रंग में रंग दिया है जिसे कभी मैंने सपने में भी नहीं देखा था। तुमसे मिलने के बाद सब कुछ अद्भुत हो गया है। अदिति हल्की सी मुस्कान के साथ, तुम्हारे शब्द हमेशा मेरे दिल को छू जाते हैं। मैं चाहती हूँ कि यह पल कभी खत्म न हो। दोनों फिर से चलते हुए झील के किनारे की दिशा में बढ़े और कुछ देर बाद दोनों एक बेंच पर बैठ गए। चारों ओर छाई हुई शांति और ठंडी हवा के बीच वे चुपचाप बैठकर एक दूसरे की मौजूदगी का एहसास कर रहे थे।
अदिति आर्यन से धीरे से, क्या तुम हमेशा मेरे पास रहोगे? आर्यन ने उसकी ओर देखा और फिर हल्की सी मुस्कान के साथ उसका हाथ पकड़ते हुए कहा, मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूंगा अदिति। तुमसे दूर जाना मेरे लिए कभी सोचना भी नामुमकिन होगा। अदिति ने अपनी आंखों में हल्की नमी को छुपाया और फिर धीरे से आर्यन के कंधे पर सिर रख दिया। अगर तुम मेरे पास रहोगे तो मुझे डर नहीं रहेगा। आर्यन उसके बालों को छूते हुए, तुम्हें कभी डरने की जरूरत नहीं है अदिति। मैं तुम्हारे साथ हूँ और हमेशा रहूंगा। उनकी बातें हवा में खो गईं और जैसे पूरा संसार शांत हो गया है। बस वे दोनों थे एक दूसरे के साथ और समय मानो थमसा गया था। पार्क में दूर कहीं पर बच्चे खेल रहे थे और फिर एक आदमी अपनी गिटार बजाते हुए पास से गुजरा। उसकी धुन में भी कुछ खास था, जैसे वह भी उनकी प्रेम कहानी का हिस्सा हो। अदिति हंसते हुए, तुम्हें याद है जब हम पहली बार मिले थे तब इस पार्क में बिल्कुल यही आवाजें आ रही थीं? आर्यन मुस्कुराते हुए, हाँ, और उस दिन मुझे लगता था कि यह सिर्फ एक छोटी सी मुलाकात है, लेकिन आज हमें साथ में अपनी पूरी जिंदगी के बारे में सोचना है। अदिति ने अपनी आंखों में गहरी सोच में डूबते हुए कहा, क्या तुम कभी सोचते हो कि हम दोनों एक साथ कैसे हैं? ऐसा लगता है जैसे यह सब कुछ एक सपना हो और हर दिन मेरे सपने सच हो रहे हैं। आर्यन ने उसका चेहरा अपनी ओर किया और फिर हल्के से मुस्कुराए, कभी कभी मुझे भी यही लगता है, लेकिन तुम्हारे साथ हर पल जीने का एहसास मुझे इस दुनिया से ऊपर बना देता है। वे दोनों अब और करीब हो गए थे और जैसे पूरी दुनिया उनके इर्द गिर्द धुंधली हो गई थी। इश्क का रंग सच में गुलाबी था, मुलायम, खिला हुआ और बिल्कुल अनमोल।